काजल जी, आपके लिए शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। तो चलिए शायरी को स्टार्ट करती हूँ। काजल जी, इससे पहले की ही रात हो जाए, कि काजल जी इससे पहले की रात हो जाए, क्यों न एक बार मुलाकात हो जाए। अपने मोबाइल से एक प्यारा सा मैसेज ही कर दो, जिससे शोर भी ना हो और बात भी हो जाए। आई लव यू काजल जी।